छींकना, स्नीजिंग एक कॉमन प्रोसेस है जो सब ह्यूमन करते हैं। स्नीजिंग और स्टर्नुएशन भी कहते हैं और मोस्ट कॉमनली इसे हम आछू कहते हैं। बट कभी आपने सोचा है कि हम छींकते क्यों हैं? सो इन दिस एपिसोड ऑफ 2 मिनट और लेस हम डिस्कस करने वाले हैं व्हाई डू वी स्नीज। हम छींकते हैं बिकॉज कुछ फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं लाइक डस्ट, कोल्ड, एलर्जीज जो हमारे नोज के अंदर इरिटेशन क्रिएट करते हैं। और स्नीजिंग हमारी बॉडी का एक प्रोसेस होता है जिससे हम उन पार्टिकल्स को बॉडी से रिमूव करते हैं। तो बेसिकली होता क्या है, जब ये पार्टिकल्स हमारे नोज में टिकल क्रिएट करते हैं तो ब्रेन के एक स्पेशल पार्ट में वो मैसेज चला जाता है जिसे हम कहते हैं स्नीज सेंटर। उसके बाद स्नीज सेंटर पूरी बॉडी को मैसेज भेज देता है और पूरी बॉडी के हर पार्ट को एक साथ वर्क करने को कहता है और उसी प्रोसेस से क्रिएट होता है स्नीजिंग। बेसिकली एक इरिटेशन नोज है वो स्नीजिंग क्रिएट करता है। और इस प्रोसेस में जो जो पार्ट इन्वॉल्व होते हैं उनमें से कुछ है एब्डोमिनल मसल, चेस्ट मसल, वोकल कॉर्ड, डायफ्राम एंड यस आईलिड टू। आप देखते होंगे कि हम में से कुछ लोग जब बाहर सूरज में जाते हैं तो छींकना स्टार्ट कर देते हैं। इसे हम कहते हैं फोटिक स्नीजिंग। फोटिक का मतलब होता है लाइट और एक जेनेटिक ट्रेट होता है और ये इनहेरिटेड होता है फैमिली से। अकॉर्डिंग टू साइंटिस्ट 30 से 35% पॉपुलेशन इससे इफेक्टेड होती है। फोटिक स्नीजिंग को साइंटिस्ट ने एक वियर्ड नेम दिया हुआ है जिसका नाम है ऑटोसोमल डोमिनेंट कंपेलिंग हिलियोऑप्थेल्मिक आउटबर्स्ट सिंड्रोम, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में आछू सिंड्रोम भी कहते हैं। कुछ फैक्ट इसके बारे में, हम अपनी खुली आंखों से नहीं छींक सकते, कभी ट्राई करिएगा। ये एक रीबूटिंग प्रोसेस होता है जो हमारे नोज और बॉडी को रिबूट कर देता है। जो छींक होती है वो 100 माइल से 160 किलोमीटर की स्पीड से ट्रैवल करती है। एक मिसकंसेप्शन भी है कि जब भी हम छींकते हैं तो हमारा हार्ट उतने समय के लिए, कुछ सेकंड्स के लिए रुक जाता है, बट ये कॉमन मिथ है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल।